are doing well. So let's begin with chapter number 13 of English, and the name of the chapter is The Hero of Harlem. So जल्दी से स्टोरी को पढ़ते हैं और देखते हैं कि कौन इस हार्लेम का हीरो है, राइट? So many years ago there lived in Harlem, one of the principal cities of Holland, a sunny-haired boy of gentle nature. कि बहुत साल पहले की बात है कि एक बहुत अच्छा लड़का जो कि बहुत ज़्यादा काइंड नेचर था, उसके हेयर्स जो है वो बहुत ज़्यादा सनी थे, वो हॉलैंड की एक प्रिंसिपल सिटी जो कि हार्लेम है वहाँ पर रहता था. His father was a sluicer, that is a man whose business it was to open and close the sluices or large gates that are placed at regular distances across the entrances of the canals to regulate the amount of water that will flow into them. कि उसके उस बच्चे के पापा जो है वो एक स्ल्यूसर का काम करते थे. स्ल्यूसर इज द वन जो कि डैम्स और कैनाल्स पे गेट्स का ध्यान रखता है कि कैसे वाटर का फ्लो जो है वो संभालना है, राइट? आफ्टर दैट the sluicer raises the gates more or less according to the quantity of water required and closes them carefully at night. कि स्ल्यूसर जो है वो रात को गेट्स को मोर या लेस अकॉर्डिंग टू द क्वांटिटी ऑफ वाटर क्लोज कर देता था, जितना भी पानी उसको निकालना होता था रात के लिए, right? In order to avoid all possible danger of oversupply running into the canal, or the water would soon overflow and flood the surrounding country. कि जो उसके पापा हैं वो बहुत ज़्यादा ध्यान से काम करते थे और उतना ही पानी छोड़ते थे जितना कि रिक्वायर्ड होता था, ताकि कैनल्स में ओवर सप्लाई ना हो जाए या फिर फ्लड का कारण वो पानी का ओवरफ्लो ना बन जाए, जिससे कि सारी कंट्रीज में फ्लड आ जाए. As a great portion of Holland is lower than the level of the sea, the waters are kept from flooding the land only by means of strong dikes or barriers and by means of these sluices, which often face pressure of the rising tides. और ग्रेट पोर्शन ऑफ हॉलैंड जो है वो लोअर है लेवल सी लेवल से, राइट? क्योंकि जो वहाँ पे पानी है वो लैंड से बहुत ज़्यादा है, तो फ्लडिंग का जो डेंजर है, फ्लडिंग का जो डर है वो बना रहता है. तो इसीलिए ये जो स्ट्रॉन्ग डाइक्स हैं, बैरियर्स हैं, इन सब की मदद से जो ये पानी का प्रेशर है ये ख़त्म किया जाता है और पानी का जो राइजिंग टाइड्स होती हैं उनको भी फेस किया जाता है. Even the little children in Holland know that constant watchfulness is required to keep the rivers and ocean from overwhelming the country, and that a moment's neglect of the sluicer's duty may bring ruin and death to all. कि छोटे बच्चे जो है हॉलैंड में नो दैट कि उन्हें भी पता है कि अगर वो कॉन्स्टेंटली कैनाल्स और ओशियंस पे नज़र रखनी कितनी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, क्योंकि उन्हें पता है अगर छोटी सी भी गलती हुई तो शायद स्ल्यूसर्स की जो ड्यूटी है वो सभी को डेथ के घाट पर उतार सकती है. After that, one lovely autumn afternoon when the boy was about 8 years old, he got his parents' consent to carry some cakes to a blind man who lived out in the country on the other side of the dike. कि एक बार बहुत अच्छा मौसम था, दोपहर के टाइम, जब एक बच्चा जो कि 8 साल का था, he got his parents consent, उसे अपने पेरेंट्स से परमिशन मिल गई थी कि वो कुछ केक्स एक ब्लाइंड मैन जो कि कंट्री के बाहर रहता था उसके साथ ला सकता है. The little fellow started on his errand with a light heart, and having spent an hour with a grateful old friend, he bade him farewell and started on his homeward walk. कि वो जो बॉय है वो बहुत आसानी से अपने फ्रेंड के पास गया, उसके पास टाइम बिताया, केक खाया और उसके बाद वो वापस अपने घर के रास्ते के लिए निकल पड़ा. Trudging along the canal, he noticed how the autumn rains had swollen the waters. कि वो जब भी कैनाल के पास से गुजर रहा था तो उसने नोटिस किया कि इतनी ज़्यादा जो बारिश हो रही है, उन्होंने कैसे कैनाल्स के जो पानी है उनको स्वॉलन अप कर दिया है. स्वॉलन अप यानी कि वो उनका जो लेवल है वो और ज़्यादा राइजन अप हो चुका है. Even while humming in scareless
childish song, he thought of his father's brave and old gates and felt glad of their strength, for thought he, if they gave way, where would father and mother be? These pretty fields would all be covered with the angry waters. Father always calls them angry waters. कि वो उसे पता था कि पानी का लेवल जो है वो बहुत ज़्यादा उठ रहा है, पर उसे अपने पापा के ट्रिक्स पर बहुत ज़्यादा भरोसा था, राइट। और वो अपनी मम्मा और पापा की जो सिखाई हुई बातें थी उन्हीं को थ्रू उस कैनल को पास कर रहा था। और these pretty fields would be covered with angry waters, उसे लगा कि ये जितने भी फील्ड्स हैं ये सब ही एंग्री वाटर्स यानी कि जो फ्लड का, बाढ़ का पानी होता है उससे भर जाएंगी। और वो उसे एंग्री वाटर्स इसलिए कह रहा था क्योंकि उसके जो पापा है वो हमेशा इस पानी को एंग्री वाटर्स के नाम से बुलाते थे। I suppose he thinks they are made at him for keeping them out so long. And with these thoughts just flitting across his brain, the little fellow stooped to pick the pretty flower that grew along his way. और इसी के साथ वो अच्छे से कैनाल को क्रॉस कर रहा था। बाय चांस उसकी नजर एक प्रिटी फ्लावर पे पड़ गई तो वो वहां पर उसे लेने के लिए चला गया। Sometimes he stopped to throw some feathery seed ball in the air and watch it as a float away. Sometimes he listened to the rustling of a rabbit speeding through the grass, but often he smiled as he recalled. अब उसी के बाद जब वो वहां पर घूम रहा था, वो अपने घर जा रहा था, तो वो रास्ते में बहुत सारी चीजों की आवाज को नोटिस कर रहा था कि वो कभी कोई छोटी सी चीज उछाल देता था और उसको नीचे गिरने की साउंड को नोटिस कर रहा था। कभी वो एक रैबिट की ग्रास में भागने की जो साउंड होती है उसको फील कर रहा था। और वो ये सब फील करके एक स्माइल उसके फेस पर आ गई। The happy light that he had seen arise on the weary, listening face of his blind old. अब उसी के बाद उसने जैसे ही कुछ आवाज पे नोटिस किया तो उसने सुना कि उसका एक ओल्ड फ्रेंड था जो कि ब्लाइंड था। ब्लाइंड यानी उसे दिखाई नहीं देता था। उसकी आवाज जैसे ही उसने सुनी, उसे याद आई तो उसके फेस पर एक स्माइल आ गई। Suddenly the boy looked around him in dismay. He had not noticed that the sun was setting. और अचानक से जब वो अपने ख्यालों से बाहर आया तो उसने देखा कि सूरज जो है वो ढलता जा रहा है, right? Now he saw that his long shadow on the grass had vanished. और अचानक ही उसने नोटिस किया कि उसकी जो शैडो थी लंबी सी ग्रास पर वो अब गायब हो रही है। It was growing dark, कि अंधेरा जो है वो बढ़ता जा रहा था। He was still some distance from home, पर अब भी उसके घर का रास्ता थोड़ा सा बाकी था। He quickened his footsteps and just as he was about to break into a run, he was startled by the sound of trickling water. उसी के बाद उसने अपने तेज कदमों से चलना शुरू किया, पर जैसे ही उसने अपने कदम तेज किए और उसने सोचा कि वो भागना शुरू करेगा, तभी उसके कानों में एक ट्रिकलिंग वाटर की आवाज आने लगी। Where did it come? He looked up and saw a small hole in the dike through which a tiny stream was flowing. अब उसी के बाद उसे समझ नहीं आया कि ये आवाज आखिर आ कहाँ से रही है। उसने नोटिस किया कि ये आवाज कहाँ से आ रही है, तो उसने ऊपर देखा और एक स्मॉल होल में से उसने देखा कि जहाँ से पानी जो है वो फ्लो हो रहा था। Any child in Holland will shudder at the thought of a leak in the dike. कि कोई भी बच्चा हॉलैंड में शडर हो जाएगा अगर वो देखेगा कि डाइक में एक लीक जो है वो हो रहा है। The boy understood the danger at a glance. अब उस लड़के को जो डेंजर है, जो खतरा है, वो वहीं पर दिखाई देना शुरू हो चुका था। That little hole, if the water were allowed to trickle through, would soon be a large one and would break the dike, flooding the town. उसने देखा कि अगर ये छोटा सा होल जो है ये अपने अंदर से पानी बहने के लिए अलाउ कर रहा है तो ये हमारे लिए एक बहुत बड़ी मुसीबत है, क्योंकि जल्द ही ये जो डाइक में होल है ये बहुत ज़्यादा बड़ा हो जाएगा और जो टाउन है वो फ्लड यानी कि बाढ़ के पानी से डूब जाएगा। Quick as a flash, he saw his duty. कि बहुत जल्दी उसने अपनी ड्यूटी को वहां पर समझ लिया था। Throwing away his flowers, the boy clambered up the heights until he reached the hole. अब उसने उन फ्लावर्स को वहीं पर फेंक दिया और जो बॉय है वो ऊपर हाइट पर चढ़कर जाने लगा जब तक कि वो उस होल तक नहीं पहुंच गया। His chubby little finger was thrust in almost before he knew it. कि उसकी जो फिंगर थी वो बहुत ज़्यादा
थ्रस्ट हो चुकी थी और उसे पता भी नहीं चला था। The flowing was turned up, he thought with a chuckle of boyish delight. The angry waters must stay back now. अब उसी के बाद उसने नोटिस किया कि जो पानी का फ्लो है वो कम होता जा रहा है और उसने बोला कि अब शायद ये जो पानी है ये आगे की तरफ नहीं आएगा। Harlem should not be drowned while I am here. कि उसने सोचा कि जब तक मैं यहाँ हूँ तब तक हार्लेम को कुछ भी नहीं हो सकता है। This was all very well at first, but the night was falling rapidly. कि ये सब चीजें तो हो गई थी ठीक, पर उसके बाद उसने फिर से नोटिस किया कि रात जो है वो ढलती जा रही है। Chill vapors filled the air. कि रात में बहुत ज्यादा ठंड हो गई थी। Our little hero began to tremble with cold. कि हमारा जो छोटा सा हीरो है वो ठंड के मारे कांपने लगा था। He shouted loudly, he screamed, come here, but no one came. कि वो उस टाइम बहुत ज़्यादा ठंड उसे लग रही थी और उसने चिल्लाना शुरू किया कि यहाँ आओ, पर उसके पास कोई भी नहीं आया क्योंकि कोई उसकी आवाज़ नहीं सुन पा रहा था। The cold grew more intense, a numbness in the tired little finger crept over his hand and arm, and soon his whole body was filled with pain. और उसी के बाद जो कोल्ड है वो ठंड है वो और भी ज़्यादा बढ़ती जा रही थी। उसकी बॉडी जो है वो नम पड़नी शुरू हो गई थी। उसकी लिटिल फिंगर जो है वो उसका हैंड जो है वो कुछ भी फील नहीं कर पा रहा था और जल्द ही पूरी बॉडी जो है उसकी वो पेन से तड़पने लगी थी। He shouted again, will no one come? Mother, alas his mother, good practical soul, had already locked the doors and had fully resolved to scold him on the morrow for spending the night with blind Jensen without her permission. उसी के बाद जब वो चिल्ला रहा था कि क्या कोई मेरी मदद के लिए नहीं आएगा, तब उसने डर की वजह से अपनी मम्मी को आवाज लगानी शुरू करी। पर उसकी जो मम्मा है वो अपने घर में बिल्कुल सब कुछ बंद कर बैठी थी और उसको डांटने की तैयारी कर रही थी, क्योंकि उन्हें लगा कि जो बॉय है वो अपने ब्लाइंड फ्रेंड के साथ पूरी रात बिताने के लिए कैसे जा सकता है, वो भी बिना मेरी परमिशन के, राइट? He tried to whistle. Perhaps some boy might heed the signal, but his teeth chattered, so it was impossible. कि उसने फिर ट्राई किया कि वो विसल बजाए, सीटी बजाए, बट कुछ बॉयज जो हैं वो सिग्नल नहीं दे पाते हैं। उसके टीथ जो हैं वो किटकिटा रहे थे ठंड की वजह से, तो इसीलिए वो पॉसिबल नहीं हो पाया। Then he called on God for help, and the answer came through the holy resolution, I'll stay here till morning. और उसी के बाद उसने भगवान को याद किया क्योंकि वो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम में था, और आंसर जो आया थ्रू अ होली रेजोल्यूशन वो ये था कि तुम यहाँ पर सुबह तक रहोगे। The midnight moon looked down upon that small solitary form sitting upon a stone halfway up the dike. His head was bent, but he was not asleep, for every now and then one restless hand rubbed feebly the outstretched arm that seemed fast into the dike, and often the pale, tearful face turned quickly at some real or fancied sounds. कि उसे रात भर वहाँ पर बैठकर नींद नहीं आई। वो अपनी गर्दन भले ही एक तरफ झुकाकर बैठा हुआ था, पर वो सोया नहीं था। He was feeling very cold, he was trembling with cold, और उसी के बाद उसका जो बॉडी का कलर है वो भी पेल यानी कि येलो होने लगा था ठंड की वजह से, राइट? He thought of the warm little bed at home of his parents, his brothers and sisters, then looked into the cold night. और उसी के बाद जब वो वहाँ पर बैठा हुआ था तो उसे अपने पेरेंट्स, अपने ब्रदर्स, अपने सिस्टर्स सबकी याद आने लगी, राइट? If he drew away that tiny finger, the angry waters would rush forth and never stop until they had swept over the town. उसी के बाद उसने बोला कि अगर उसने अपनी फिंगर वहाँ से हटाई तो शायद ये जो कंट्री है वो पूरी की पूरी डूब जाएगी। उसे लगा उसका टाउन जो है वहाँ पर फ्लड आ जाएगी। Now he would hold it there till daylight if he lived. तो उसने सोचा कि वो उसे वहाँ पर पूरे अगले दिन तक के लिए लगा कर रखेगा जब तक कि नेक्स्ट डे नहीं आ जाता। At daybreak, a clergyman returning from the bedside of a sick person thought he heard groans as he walked along on the top of the dike. अब एक आदमी जो है वो आ रहा था एक बीमार आदमी का इलाज करके, तो उसे लगा कि उसने कुछ आवाजें सुनी है। Bending
He saw far down on the side a child crying with pain. और जब उसने वहां पर देखा झांक कर तो उसे दिखा कि एक बच्चा जो है वहां पर बैठकर रो रहा है दर्द से. In the name of wonder, boy, he exclaimed, "What are you doing there?" अब उसने उससे बोला कि तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो? I am keeping the water from running out, was the simple answer of the little hero. Tell them to come quick. अब उसने बोला कि मैं यहाँ पर पानी को रोके हुए हूँ. उसने बहुत सिंपल तरीके से आंसर दिया लिटिल हीरो बनकर, और उसने बोला कि जल्दी से उनको यहाँ पर बुलाकर लाओ. It is needless to add that they did come quickly and hence became the hero of हार्लेम. कि हम नहीं बता सकते कि कितनी जल्दी वो लोग आए, और इसी तरीके से वो बच्चा जो है वो हीरो ऑफ हार्लेम कहा जाने लगा. राइट. सो दिस वाज द स्टोरी ऑफ अ बॉय which was known as the hero of Harlem, and it was written by Mary Elizabeth Mapes Dodge. So I hope you all learned something from this and you all enjoyed the story. So thank you so much and have a great day ahead.